दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई इंसान सोते हुए खर्राटे मार रहा हो तो वे उस समय सपने नहीं देख सकता। तो आप कहोगे कि ये क्या बात हुई? मतलब रात को अगर मेरी फ्रीक्वेंसी खर्राटों की तरफ चली गई तो मेरा ड्रिप पैकेज कैंसल। मतलब एक तरफ मैं शोर मचा रहा हूँ और दूसरी तरफ मेरा दिमाग कह रहा है, अरे भाई, तुम इतना शोर कर रहे हो तो मैं इतनी शांति से सुपर हीरो की फ़िल्म कैसे चलाऊँ? तो दोस्तों, अगर आपको सपने देखने ही है तो या तो चुपचाप सो जाओ या फिर अपने नाक पर साइलेंसर लगा लो, यानी कि खर्राटे मारना बंद कर दो। तो दोस्तों, ऐसी और फैक्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।